हेलो मम्मा, हमारा चैनल सब्सक्राइब करने और नीचे घंटी को दबा दें। हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस लंबी सर्दी के मौसम में बच्चों का बीमार पड़ना बड़ी आम सी बात है। जब बच्चे बीमार पड़ते हैं तो माँ बाप यानी कि पेरेंट्स की शक्ल काफी मुरझा सी जाती है। साथ ही बच्चों का यूं बार बार बीमार पड़ना उनके ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए अच्छा नहीं है। तो आइए हम आज आपकी इस परेशानी को थोड़ा कम करते हैं। आज हम इस वीडियो में जानते हैं 10 होम रेमेडीज यानी 10 घरेलू नुस्खे के बारे में जिसकी मदद से हम आपके बच्चे को स्वस्थ रख सकते हैं। लेकिन वीडियो देखने से पहले अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें और साथ ही में घंटी दबाएं ताकि आप सबसे पहले हमारे आने वाले वीडियोस को देख सकें। तो आइए फ्रेंड्स, हम जानते हैं बेहद ही असरदायक और साथ ही में बेहद ही आसान उन 10 घरेलू नुस्खों के बारे में जिससे आपके बच्चे को मिल सकती है राहत। तो जो सबसे पहला हमारा घरेलू नुस्खा है, ये एक्चुअली कॉम्बिनेशन है 3 नुस्खों का। इसमें हम बात करेंगे 3 उन नुस्खों के जो आपने कभी ना कभी शायद अपने घरों में खुद ही ट्राई किया होगा। तो जो सबसे पहला नुस्खा है वो है हाइड्रेशन यानी कि पानी को देना। इस बात का आप ध्यान रखें कि जैसे ही बच्चे को कोल्ड कॉफी या कोई अलग और परेशानी हो तो आप थोड़ी थोड़ी मात्रा में अपने बच्चे को पानी पिलाता रहे। पिलाइए पानी जो थोड़ा गुनगुना हो, यानी कि वार्म वाटर आप देते रहे अपने बच्चे को सिप करने के लिए। जो दूसरा है वो है हल्दी दूध। हल्दी दूध मुझे उम्मीद है कि आप सबने जरूर अपने बच्चे को पिलाया होगा। ये बेहद ही आसान है और बेहद ही असरदायक, क्योंकि जो हल्दी है उसमें होती है मेडिसिनल प्रॉपर्टीज। तो हल्दी दूध बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको करना बस ये है कि रात में 1 चुटकी हल्दी डालनी है दूध में और उसे बॉईल करना है। जब वो बॉईल हो जाए तो थोड़ा उसे वार्म होने का वेट करें, यानी कि उसे थोड़ा ठंडा होने दें और इसे अपने बच्चे को रोज रात सोने से पहले पिलाएं। जो हमारा तीसरा नुस्खा है वो भी बहुत आसान है। इसमें आपको हनी यानी कि शहद देनी है आधे चम्मच अपने बच्चे को। तो फ्रेंड्स, आइए हम जानते हैं हमारे दूसरे असरदार घरेलू नुस्खे के बारे में। इसके लिए हमें चाहिए होगा सरसों का तेल। तो आपको क्या करना है, थोड़े से सरसों के तेल में डालनी है एक लहसुन की कली यानी कि गार्लिक का क्लोव और थोड़ा सा अजवाइन। इसको थोड़ी देर गरम करें। जब ये पूरी तरह से गर्म हो जाए तो इसको एक छन्नी के माध्यम से छान लें। जो आपका तेल का निचोड़ बचेगा उसे थोड़ा सा गुनगुना होने दें और फिर इस तेल से अपने बच्चे की छाती और उसके बैक पे मसाज करें। आप देखिएगा कि बहुत ही जल्दी आपके बच्चे को इससे राहत मिलेगी। नाउ थर्ड वन यानी कि तीसरा घरेलू नुस्खा है वो है अदरक का। आपको क्या करना है, अदरक को लेना है, धोना है, उसके छिलके हटाने हैं और उसे थोड़ा सा घिसना है। इसको क्या करें, एक गर्म पानी के साथ बॉईल करें थोड़ी देर के लिए। जैसे ये बॉईल है, अगेन आपको छन्नी की मदद से अदरक को हटाना है, थोड़ा पानी गुनगुना होने दें, फिर इसे आप अपने बच्चे को पीने के लिए दें। तो जो हमारा चौथा घरेलू नुस्खा है वो है लहसुन का। आप सबको शायद पता होगा कि लहसुन काफी इफेक्टिव होता है कोल्ड कॉफ से रिलीफ दिलाने में। तो इसके लिए क्या करना है, आपको एक कली यानी एक क्लव लेना है गार्लिक का और उसको थोड़े गर्म पानी में बॉईल करना है। जब वो बॉईल हो जाए तो अगेन छन्नी की मदद से इसको हटा लें और जब वो गुनगुना हो तो इसे अपने बच्चे को पीने के लिए दें। नाउ अब हम बात करेंगे अपने 5वें नुस्खे के बारे में। हमारा जो 5वां नुस्खा है ये भी घरों में काफी आजमाया जाता है। ये है नुस्खा तुलसी का। तो हमारी होली बेसिल यानी कि तुलसी, इसके 8-10 पत्ते ले लें, इसको गर्म पानी में डालें, साथ ही में डालें अजवाइन और थोड़ी सी पेपरकॉर्न यानी कि काली मिर्च। इन सबको बॉईल करें और फिर छन्नी की मदद से छान लें। जब ये गुनगुना हो जाए तो इसे अपने बच्चे को दिन में 1 आध बार जरूर पिलाएं। अब हमारा छठा नुस्खा जो है वो है गोल मिर्च पाक के बारे में यानी कि पेपरकॉर्न। आपको क्या करनी है, 2-3 गोल मिर्च लेनी है, इसे ड्राई रोस्ट करना है यानी कि तवे पे सूखा भूनना है और इसके बाद क्या करना है, इसका पाउडर बनाना है। आप इसको बस थोड़े से बेलन के साथ भी कूट सकते हैं, वैसे ही आपको पाउडर मिल जाएगा। और जब ये पाउडर मिल जाएगा तो क्या करना है, आपको थोड़ी सी चुटकी भर निकालनी है उस पेपर के पाउडर को, इसमें शहद मिलानी है ताकि ये जो करवापन है वो थोड़ा कम हो जाए, साथ ही जो हनी की मेडिसिनल प्रॉपर्टी है वो भी ऐड हो जाए। नाउ इसे चम्मच के थ्रू अपने बच्चे को देना है। अब जानते हैं हमारे 7वें घरेलू नुस्खे के बारे में। ये नुस्खा है अजवाइन की पोटली का। आपको क्या करनी है, कैरम सीड्स यानी कि अजवाइन थोड़ी सी लेनी है, इसे फिर तवे पे सूखा सूखा भूनना है और इसे एक साफ सूती कपड़े में बांधना है पोटली की तरह। जैसे ही ये थोड़ा ठंडा हो, क्या करें, इसे अपने बच्चे को सूंघने दें।
आप चाहें तो इससे अपने बच्चे के छाती पे थोड़ा प्रेस भी कर सकती हैं, यानी कि सीने पे थोड़ा थोड़ा दबाएं, ताकि जो इसकी खुशबू है वो हेल्प करे आपके बच्चे के नाक को खोलने में, और साथ ही जो इसका कॉफ है वो भी मेल्ट करे। हमारा जो 8वां नुस्खा है वह भी अजवाइन से ही जुड़ा है, यानी कि कैरम सीड से, और ये नुस्खा भी बहुत ही आसान है। आपको बस क्या करना है, पानी लेना है, इसमें अजवाइन के सीड्स यानी कैरम सीड्स यानी कि अजवाइन डालना है, बॉईल करना है। जैसे ही बॉईल हो जाए छन्नी की मदद से छान ले, पानी जब वार्म हो तो इसे अपने बच्चे को पिलाते रहें। हमारा नवा नुस्खा है सिनेमन यानी कि दालचीनी का। आपको क्या करना है, दालचीनी पाउडर बनाना है। घबराइए मत, इसके लिए आपको दालचीनी पाउडर खरीदने की कोई जरूरत नहीं है। आप दालचीनी की जो स्टिक्स होती हैं आप उसको ले सकती हैं, और जो कद्दूकस करने वाली चीज होती है उससे आप उसको कद्दूकस करें, आपको अपने आप पाउडर मिल जाएगा। तो आपने दालचीनी पाउडर ली, उसमें थोड़ा सा शहद मिलाया और अपने बच्चे को पिलाया। आप चाहें तो ये दालचीनी और शहद का मिक्सचर अपने बच्चे को ओट्स के साथ खाने को भी दे सकते हैं, इससे जल्द ही उसे राहत मिलेगी। तो हमारा जो आखिरी यानी कि 10वां घरेलू नुस्खा है वो है अदरक की सौंठ का। ये तो आसानी से आसपास की किसी भी दुकान में आपको मिल जाएगा। आपको अदरक की सौंठ लेनी है, उसमें थोड़ा पानी मिला के इसे गर्म करना है, फिर आप वेट करें कि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, फिर इसे आप अपने बच्चे के फोरहेड यानी माथे पे लगाएं, जल्द ही उसको रिलीफ मिलेगी। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको हमारे इस वीडियो से मदद मिली होगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो कमेंट करके जरूर बताएं, और साथ ही में हमें ये भी बताएं कि आप आने वाले टाइम में और किन टॉपिक्स पे हमारा वीडियो देखना चाहते हैं। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें, और साथ ही में बेल आइकन यानी कि घंटी को भी दबाएं, ताकि आप ऐसे ही हमारे वीडियोस को देख सकें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी। और भी अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करने और नीचे घंटी को दबा दें।